નોટિફિકેશન મળી શકે વિડીયો છે એને તમારે લાઈક કરવાનો છે તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરવાનો છે તો ચાલો આપણે બીજું ચેપ્ટર ખાસ જોઈ લઈએ કે તબ યાદ આતી હે બરાબર તો જેની અંદર વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે પેજ નંબર સો ઉપર આપેલું છે ત્યાંથી આપણે લેવાના છીએ તો પેલો પ્રશ્ન એક અસહી વિકલ્પ ચુન કર ખાલી જગ્યા એટલે કે બોક્સ માં રાઈટ કા નિશાન कि जरा तुम्हारे खराबानी मैदानों में हरियाली कब लहराती है जब छम छम बूंदे गिरती है कलिया दरवाजे खोलकर कब मुस्काती है सुबह होते ही। खुशबू की लहरें जब घर से बाहर दौड़ लगाती है तो वाक्य में रेखांकित शब्द लहर का क्या अर्थ होता है तरंग सृष्टि की रचना करने वाला शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या होता है सिर्जन हार सही शब्द चुनिए જેમાં વિષય શિક્ષક દ્વારા સંપૂર્ણ અને સચોટ માહિતી આપેલી છે સાયન્સ વિજ્ઞાન એસેસ ગુજરાતી ઇંગ્લિશ સંસ્કૃત હિન્દી આ બધા જ વિષયના વિડીયો આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન જે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરી શકો છો તો ત્યાં જઈને તમે ડાઉનલોડ કરી લો બરાબર તો તેમાં તમને દરેક વિષયના પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ પ્લસ પીડીએફ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરની સમજૂતીના વિડીયો જુદા જુદા જિલ્લા પ્રમાણેના પેપરો એકમ કસોટીના પેપરો સ્વ અધ્યયન પોથી સ્વાધ્યાય પોથી બધાની માહિતી

वाइज वे डिजिटल वीडियो जो तो जब छम छम जब छम छम बूंदे गिरती है बिजली चम चम कर जाती है मैदानों में बन बागों में जब हरियाली लहराती है प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए सुबह होते ही चिड़ियों के अलावा कौन कौन अपनी प्रतिक्रिया देते हैं तो सुबह होने पर आकाश में तारे छिप जाते हैं रात का अंधेरा दूर होने लगता है पूर्व दिशा में सूर्योदय के पहले लाली छा जाती है पंची चहाने लगते हैं, कलिया खिलने लगती है फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है इस प्रकार सोई हुई प्रकृति जाग उठती है हमें प्रभु की याद कब कब आती है तो हमें प्रभु की याद तारे सूरज चांद सागर पर्वत आदि प्रकृति के सुंदर और अद्भुत रूपों को देखकर आती है ज्यादा बारिश होने से क्या होता है ज्यादा बारिश होने के कारण जगह जगह पानी भरने लगता है जहाँ गंदगी की, मच्छर या कीड़े मकोड़े पनपने की ज्यादा आशंका रहती है किसानों की खेतों को नुकसान होता है बारिश न होने से क्या होता है तो बारिश न होने से धान मक्का गन्ना बाजरा सहित अन्य फसलों को पानी की जरूरत है पानी के अभाव का असर फसलों पर दिखने लगता है धान को पानी की अधिक जरूरत होती है किसान धान की फसल में नलकूप चलाना शुरू कर दिए है चमचम चम जैसे अन्य शब्दों को ढूंढकर लिखे खोज खोज चम चम ठंडी ठंडी हरियाली लहराने से हमारे जीवन में क्या परिवर्तन होता है तो हरियाली का हमारे जीवन में बहुत महत्व है हरियाली लहराने से किसान खुश हो जाते हैं। हमारे जीवन के लिए उपयोगी औषधियाँ, फल फूल और कई चीजें हमारी आसानी से मिल सकती है प्रकृति का संतुलन बनाने के लिए भी हरियाली अनिवार्य है पेड़ पौधा लहराने से प्रकृति का सौंदर्य खिल उठता है और सुबह बहुत सारे पर्यटक स्थलों पर लोगों की भीड़ प्रकृति की यह हरियाली देखने के लिए उमड़ पड़ती है इस प्रकार से तुम्हारा लखी सको त्यार बार बारिश किस स्वरूप धरती पर गिरती है तो वर्षा ऋतु में बादल बरसते तब पानी की बूंद छमझम की आवाज करती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य कर रही है उस समय बिजली भी चमकती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य देखकर आकाश का चेहरा खुशी से चमक उठता है प्रश्न त्र उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों के समान अर्थी शब्द कोष्टिक में ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए खुशी बरबर तो आनंद दुनिया तो जगत खुशबू सुगंध लहर तो तरंग जो आते आगे जो विद्यार्थी मित्रों उदाहरण प्रमाण खुशी तो आनंद आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई आपसे तो दुनिया दुनिया बहुत छोटी है जगत बहुत छोटा है दुनिया तो अह सुख जगत खुशबू महक सुगंध खुशबू गुलाब की खुशबू बहुत अच्छी है महक गुलाब की महक बहुत अच्छी है लहर तरंग लहर ध्वनि की लहर सुनाई दे रही है तरंग ध्वनि की तरंग सुनाई दे रही है उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए याद यादें मुझे आपकी याद आती है मुझे आपकी यादें आती है चिड़िया चिड़िया वहां चिड़िया है वहां चिड़िया है लहर लहरें पानी की लहरें आ रही है पानी की लहर आ रही है बिजलिया बिजली बिजली गिर रही है बिजलियां गिर रही है कली तो कलिया कली तो कलिया बगीचे में कली खिली है बगीचे में कलिया खिली है लड़के, no. लड़का लड़के वहां लड़का खड़ा है वहां लड़के खड़े हैं। बराबर तो आ रीते विद्यार्थी मित्रों लखवा रहे प्रश्न पांच है निम्नलिखित शब्दों के अर्थ शब्द कोष में से ढूंढकर लिखिए हरियाली हरे भरे पेड़ पौधों का समूह मस्ती आनंद उल्लास लहर तरंग हवा का झोंक चिड़िया पंछी गोरैया गिरैया सृजनहार ईश्वर जग दुनिया संसार शब्दों को शब्द के क्रम के आधार पर लिखिए कागज कंगन जंगल क्षमा ज्ञान शब्द कोश के आने वाले शब्द लिखिए बहुत तुरंत बाद आने वाले शब्द बहुत तरंग मुस्कान नास्तिक खुशी शैतान मैदान नन्हा बाहर रचना पथिक कल्याण कोष्टक में दिए गए शब्दों के आधार पर प्रश्न वाक्य बनाइए वेदांत दौड़ रहा है कौन तो कौन दौड़ रहा है धरती पर बारिश गिर रही है कहा बारिश कहां पर गिर रही है सुबह में चिड़िया खुशी के गीत गाती है कब तो चिड़िया कब खुशी के गीत गाती है सेठ ने कुत्ते के गले में पट्टा बांधा क्या तो सेठ ने कुत्ते के गले में क्या बांधा शिकारी ने गोली से हिरण को मारा किस से तो शिकारी ने किस से हिरण को मारा मुक्त होने से कुत्ता खुश हो गया क्यों कुत्ता क्यों खुश हो गया मैं सबके साथ अच्छा व्यवहार करता हूं कैसा तो मैं सबके साथ कैसा व्यवहार करता हूं प्रश्न छह सही वाक्य के सामने तमारे खरा निशानी तो लड़कियां खेलती है बराबर तो आ रीते लड़कियां खेलती है मुस्काना जरूरी है अब पछताए क्या जब चिड़िया चुग गई खेत लाखा चकित हो गया निम्नलिखित भावार्थ वाली काव्य पंक्तियां लिखी दूर दूर आती हुई ठंडी हवा मस्ती लेकर आती है तब ये जगत पिता पर, पिता परमात्मा तुम्हारी याद आती है जब ठंडी ठंडी हवा कहीं से मस्ती ढोकर लाती है जग के सीजन हार प्रभु तब याद तुम्हारी आती है सुबह होते ही कलिया अपने दरवाजे खोल खोल कर दुनिया पर मुस्काती है कलियों की मुस्कान से सुगंध की लहरें बाहर आकर दौड़ लगाती है बराबर। तो आप ओके चलो आगर જોઈ લે અંયા કલ્યા દરવાજે ખોલ ખોલ જબ દુનિયા પર मुस्કાતી હે ખુશ્બુ કી લહેરે જબ ઘર સે બહાર આ દોડ લગાતી હે પંક્તિઓ કા ભાવર લખકે જબ બહુત સુબહ ચિડિયા ઉઠકર કુછ ગીત ખુશી કે ગાતી હે તો ચિડિયા ભોર મેં જલ્દી ઉઠકર ઇસ તરહ ચ ચહાને લગતી હે જેસે વે ખુશી કે ગીત ગા રહી હે મેદાનો મેં বনબાગો જબ હરિયાલી લહેરાતી હે તો વર્ષાઋતુ ચમકર વર્ષા બુંદે ગીરતી મજાનું સોલ્યુશન જોયું તો આવી રીતે તમારે સ્વઅધ્ય અધ્યયન પોથી અને સ્વાધ્યાય તમારે જોવું હોય અભ્યાસ જોવો હોય તો એની પીડીએફ લેવી હોય બરાબર કે પછી તમારે વિડીયો જોવા હોય તો આપણી એપ્લિકેશન છે એમાં તમે વેડ ડિજિટલ એ તમે ડાઉનલોડ કરીને મેળવી શકશો તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસ જાણ કરજો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઇબ કરજો તો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત